गाइस तुम में सब लोग लैपटॉप या पीसी तो गारंटी यूज करते हैं, लेकिन क्या तुम जानते हो तो अपने लैपटॉप या पीसी की मैक्सिमम वॉल्यूम की स्पीड कर दो तब भी तुम्हें कभी कभार सुनाई नहीं देता है, या किसी सामने वाले का ऑडियो बहुत स्लो रहता है तो तुम्हें सुनाई नहीं देता है। तो इस चीज में क्या करें, क्या लैपटॉप को चेंज कर दे? नहीं भाई, इतना खर्चा मत करो। तुम जो कर सकते हो वो ये करो कि तुम जाओ क्रोम पे और क्रोम पे जाके ये एक्सटेंशन वॉल्यूम मास्टर को डाउनलोड कर लो। जैसे ही तुम इस वॉल्यूम मास्टर को अपने किसी भी ब्राउजर में कनेक्ट करते हो और फिर गाइस तुम देखोगे मैजिक, तुम अपनी साउंड स्पीड को अप टू 600% तक इंक्रीज कर सकते हो। तो है ना भाई जबरदस्त। तो अगर तुमको अच्छा लगा है तो प्लीज लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब दिस वीडियो एंड मिलते हैं अपन नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए गुड बाय।